ऐसे वियर्ड स्नैक्स सिर्फ जापान में ही मिल सकते हैं। यहाँ चिप्स के भी ऐसे फ्लेवर्स हैं जो इंडिया में सोचना मुश्किल है। भाई जापान वाले तो समंदर का हर क्रिएचर खा लेते हैं। ये वाला सी अर्चिन फ्लेवर का है, जापान में इसको ऊनी बोलते हैं। यहाँ नॉर्मल चिप्स मिलना इम्पॉसिबल है। ये हैं श्रिम्प फ्लेवर्ड राइस क्रैकर्स। ये एलमंड और फिश का कॉम्बो पैक है। ये हेल्दी है क्योंकि इसमें कैल्शियम भी है और प्रोटीन भी। यहाँ स्नैक्स इतने वियर्ड हैं, यहाँ स्क्विड को भी लोग च्युइंगम की जैसे खाते हैं। इसको देख के तो मैं अभी तक शॉक में हूँ। ये है बेबी ऑक्टोपस और इसको पूरा पैकेट में ही डाल दिया। तो गाइस आज के लिए इतना ही। ऐसी और वियर्ड स्नैक्स देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें।